हेलो वीवर्स, आप सभी को बजरी स्पेस वर्ल्ड में खुश आमदीद। तो वीवर्स, आज मैं आप लोगों के लिए आज का जो मेरा टॉपिक है वो आप काफ़ी भाई मेरे को कमेंट कर रहे थे कि हमें आप ये बता दें कि हम एक साथ अपनी कॉलोनी में डिफरेंट बर्ड्स रख सकते हैं, यानी अलग अलग नस्ल के बर्ड्स रख सकते हैं। तो आज का मेरा टॉपिक यही है कि आपको बताना है तफसील में कि आप डिफरेंट बर्ड्स रखेंगे तो उसके क्या फ़ायदे हो सकते हैं और क्या नुकसान हो सकते हैं। अगर आप ये वीडियो में जानना चाहते हैं इसकी फ़ायदे और इसके नुकसान, तो इस वीडियो को लाजमी पूरा देखिएगा। इसमें शुरू से लेकर एंड तक बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन होगी जो आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी उन भाइयों के लिए जो रखने का सोच रहे हैं कि सारे बर्ड्स को एक साथ, और जो भाई रख चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो व्यूअर्स, अगर आप एक साथ अपने काफ़ी सारे बर्ड्स रख लें, जैसे बर्ड्स में आप एक कॉलोनी के अंदर आप ऑस्ट्रेलियन फिशर, रेड आइज चलें, ये तो ऑस्ट्रेलियन बर्ड्स होगा। इसके बाद आप फिंचेस पे आ जाए, कॉकटेल पे आ जाएं, और फिंचेस, कॉकटेल और गोल्डन डव, ये सब अगर आप एक ही कॉलोनी में, ये सब कैटेगरी एक ही कॉलोनी में रखना चाहते हैं, यानी सारी नस्लें एक ही कॉलोनी में रखना चाहते हैं, तो सबसे पहले इसके फ़ायदे, इसके नुकसानात, काफ़ी सारे नुकसानात होंगे। आपको आए दिनों कोई ना कोई एक मरा हुआ दिखेगा। और अगर आपकी कॉलोनी बहुत ज़्यादा छोटी और आपने ये सारे बर्ड्स रखे हुए, तो फिर तो डेली का कोई ना कोई एक दो आपको कम से कम मरे हुए मिलेंगे, क्योंकि ये सब चीज़ें अगर आप एक कॉलोनी में रखना चाहते हैं तो आपने बहुत बड़ी कॉलोनी बनानी पड़ती है इन सब चीज़ों को रखने के लिए, क्योंकि इनमें साइज़ का भी बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। जैसे कि आपने देखा होगा, पिंचियाँ और जो चूड़ियाँ होती हैं उनका साइज़ बजरी से भी ज़्यादा छोटा होता है, और जो बजरी है उनका कॉकटेल से ज़्यादा छोटा होता है। तो ऐसे फ़िशर जो है, फ़िशर में अगर आप देखेंगे तो फ़िशर बहुत ज़्यादा, उनकी अगर आपने चोंच देखी होगी, मैंने ये जो आपको मैं एक चीज़ दिखा देता हूँ। ये आप इधर की आप देख रहे होंगे, ये जो दो जगहें, ये कोना और वो कोना खाली है और बीच में मटकी है। तो इसकी भी मैं आपको वजह बता देता हूँ, क्योंकि मैंने भी ऐसा किया था और मेरे को अब तो ये एक्सपीरियंस हो गया कि ऐसा कभी करना नहीं चाहिए। तो मैंने उधर बॉक्स और इधर बॉक्स, जो आपने मेरे नीचे फ़िशर देखे होंगे मेरे व्यूअर्स, तो मैंने वो पहले इन्हीं के साथ छोड़ दिए थे। और जब मैं मुझे आधे घंटे में ही रिज़ल्ट मिल गया था कि मेरे इनने एक जो रेड आइज है उसके पैर की टांग तोड़ दी थी, जिसको मैंने बड़ी मुश्किल से ठीक कर लिया था, लेकिन वो फिर भी अब वो कंडम में हो गया था, वो कंडम तोता बन गया था। वो ना ब्रीड कर सकता था ना कुछ कर सकता था, क्योंकि उसके पैर तोड़ दिए गए थे। तो फिर वो ऐसे मैं उसको पालता गया तो वो अचानक उसकी डेथ हो गई, वो नहीं बर्दाश्त कर सका। तो आप खुद ही सोचें कि अगर आप ये सब साथ रखेंगे तो बहुत ज़्यादा नुकसान हैं। इसलिए मैं आपको इसके बेनिफिट के बारे में यही कहना चाहता हूँ कि आप पर्सनली इसके अलग अलग केजेस में इनको रखें, क्योंकि इनको एक साथ रखना बहुत ख़तरनाक है। क्योंकि देखें, बजरी जो होता है ना, वो ऐसा परिंदा है, वो हर किसी को जाके पिन करता है। और जो फिंचे, ये जो आपने देखी होंगी फिंच, ये ऐसी हैं, ये छोटी सी फिंचे होती हैं, ये इनके अंदर भी यही आदत होती है एक दूसरे को जाके पिन करना। तो अगर ये बजरी को कर दे तो बजरी फिर इनके पीछे लग जाता है और इनके या तो पर तोड़ देता है या तो इनको जान से मार देता है। तो ये अगर आप सारी कॉलोनी में अराइव बर्ड छोड़ना चाहते हैं तो ये बहुत कसम से बहुत डेंजरस होगा, क्योंकि काफ़ी लोगों के बर्ड्स काफ़ी मर जाते हैं, बहुत ही कम लोगों के बर्ड सरवाइव कर जाते हैं एक साथ रहने में, क्योंकि उनकी कॉलोनी का साइज़ बहुत बड़ा होता है। जैसे कि अगर मिसाल के तौर पे ले लें तो ये देख सकते हैं कि आप, ये जितना बड़ा ये मेरा पोर्शन बना हुआ है, अगर मैं इसको पूरा डाल के और इसके अंदर फिर अराइव छोड़ूंगा तो फिर इतने फड्डे नहीं होंगे। फड्डे तो होंगे लेकिन कोई मरेगा नहीं, इतनी लड़ाइयाँ नहीं होंगी, क्योंकि सबको एक अलग अलग जगह मिल जाएगी। तो
अगर आप ये सामने मेरी कॉलोनी को पूरा देख सकते हैं, अगर आप ऐसी कॉलोनी में इतने सारे बर्ड को अराइव कराएंगे तो आपको बहुत नुकसान होगा। आपको आए दिनों कोई ना कोई महंगा बर्ड या आपका जो महंगी ब्रीड होगी वो भी मरी हुई मिलेगी, क्योंकि ये बहुत लड़ेंगे आपस में और लड़ के ही आपकी पूरी कॉलोनी जो आपने ये डिफरेंट बर्ड्स की रखी होगी वो सब ख़त्म हो जाएगी और फिर आपको फिर एक सदमा लग सकता है। तो इसलिए मेरा तो आपसे यही मशवरा है कि आप इनको अलग रखें। अलग रखने से ये फ़ायदा है कि आपके पास इनकी ब्रीड भी अच्छी आएगी और आपको इससे फ़ायदा भी रहेगा और आपको ना लड़ने झड़ने का कोई मसला नहीं होगा। अगर आपने पूरी रेड आइस की कॉलोनी बनाई है तो आप उसमें रेड आइस रख सकते हैं। अगर आप ऑस्ट्रेलियन के बनाए तो आप उसमें रेड आइस रखें, बजरी रखें, अर्ली रखें, पाइट रखें, क्रिस्टेड रखें, फैलो रखें, टफ्टेड रखें, ये सब रखें। ये कभी भी लड़ाई नहीं होगी, बस इसमें क्रॉस ब्रीडिंग होती रहेगी। सो ये इसके अंदर फ़ायदे होते हैं। इसलिए मैं आपको पर्सनली यही मशवरा करूंगा, जो मेरे भाई हैं, जो मेरे व्यूवर्स हैं, मुझे मेरी वीडियोस को डेली देखते हैं, तो उन जो नए देखने वाले हैं उन सबके लिए मेरा यही मशवरा है कि आप कभी भी ऐसी हरकत नहीं करें, आपको बहुत महंगा नुकसान उठाना पड़ेगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो मेरी पसंद आई होगी। मैंने आपको एक मशवरा देना था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाता रहूँ। और चैनल को सब्सक्राइब करने, लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा। तो व्यूअर्स, मिलते हैं अब आपसे एक नए टॉपिक में।